प्यारे बच्चों, ये है लायन। हिंदी में इसको शेर बोलते हैं। ये शेर जंगल का राजा होता है। ये बहुत शक्तिशाली और निडर होता है। प्यारे बच्चों, ये है टाइगर। हिंदी में इसको बाघ बोलते हैं। ये खतरनाक शिकारी है। इसकी धारियां इसे अलग बनाती हैं। प्यारे बच्चों, ये है एलिफेंट। हिंदी में इसको हाथी बोलते हैं। ये सबसे बड़ा जानवर है। ये बहुत समझदार और शांत होता है। प्यारे बच्चों, ये है जिराफ। हिंदी में इसको जिराफ बोलते हैं। इसकी गर्दन बहुत लंबी होती है। ये पेड़ के ऊपर के पत्ते खाता है। प्यारे बच्चों, ये है ज़ीब्रा। हिंदी में इसको ज़ीब्रा बोलते हैं। इसके शरीर पर काली सफ़ेद धारियां होती हैं। ये बहुत सुंदर लगता है। प्यारे बच्चों, ये है बेर। हिंदी में इसको भालू बोलते हैं। ये मजबूत और भारी होता है। ये शहद खाना पसंद करता है। प्यारे बच्चों, ये है वुल्फ। हिंदी में इसको भेड़िया बोलते हैं। ये एक तेज और चालाक शिकारी है। ये झुंड में रहता है। प्यारे बच्चों, ये है फॉक्स। हिंदी में इसको लोमड़ी बोलते हैं। ये बहुत चालाक होती है। ये अपनी बुद्धि से शिकार करती है। प्यारे बच्चों, ये है डियर। हिंदी में इसको हिरण बोलते हैं। ये बहुत तेज दौड़ता है। ये बहुत सुंदर और शांत होता है। प्यारे बच्चों, ये है लेपर्ड। हिंदी में इसको तेंदुआ बोलते हैं। ये पेड़ पर चढ़ने में एक्सपर्ट होता है। ये बहुत फुर्तीला है।